अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों आज की वीडियो में टोयोटा कैमरी गाड़ी है, 2019 मॉडल है और 2GR FE 3.5L इसका इंजन है। नया इंजन है इस गाड़ी में जो कि 2GR है, लेकिन पुराने इंजन से मुख्तलिफ है थोड़ा सा। तो दोस्तों इस गाड़ी का मसला ये है कि इंजन इसका जो है मिसिंग कर रहा है और इसके जो फ्यूल इंजेक्टर है उनका मसला है। इस वीडियो में हम इसके फ्यूल इंजेक्टर को खोलेंगे, उनको रिमूव करने का तरीका आप सीख सकते हैं और उनको साफ़ करने का तरीका सीख सकते हैं आप। अगर वो किसी भी गाड़ी के फ्यूल इंजेक्टर हों उनको हम साफ़ करेंगे, बिल्कुल इसी तरीके के मुताबिक आप उनको साफ़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आपको कुछ समझ नहीं आता या आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको फ़ौरन रिप्लाई किया जाएगा। तो दोस्तों हमने कंप्यूटर की मदद से जो है इसका कोड चेक इंजन लाइट इसकी ऑन थी वो हमने डायग्नोस किया है, चेक किया है। तो ये देखें इंजन आया है, तो इंजन को हमने सेलेक्ट करने के बाद इसका जो ट्रबल कोड वाला होता है ऑप्शन उसको ओके किया है। तो ये देखें आपके सामने अभी इसमें जो कोड है वो सब के सब आ जाएंगे। अगर चेक इंजन लाइट ऑन हो तो आप आसानी से कंप्यूटर की मदद से ही चेक कर सकते हैं कि क्या मसला है। कंप्यूटर के अलावा आप उसको चेक नहीं कर सकते हैं। अगर और कोई लाइट हो तो वो भी आप कंप्यूटर की मदद से ही चेक कर सकते हैं। तो ये देखें जी कंप्यूटर की मदद से चेक करने से हमें ये कोड जो हैं मिले हैं। तो ये जो है जी कह रहा है सिलेंडर मिस फायर है, तो वो मैंने पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि इसका गाड़ी क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं चली हुई है, तकरीबन 10,000 किलोमीटर ही बस चली हुई है। तो इसमें इसके जो इग्निशन कोयले वगैरह हैं या इसके जो स्पार्क प्लग वगैरह होते हैं वो काम ना करें या पिस्टन का प्रेशर जो है वो सही ना हो तो फिर ही मिस फायर का मसला आता है। या फ्यूल इंजेक्टर जो है वो सही फ्यूल जो है स्प्रे ना करें तो ये गाड़ी क्योंकि बिल्कुल न्यू है तो इसमें और तो कोई मसला हो नहीं सकता है। तो इसमें जो है फ्यूल का ही मसला है। फ्यूल इंजेक्टर इसके जो हैं वो बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं। इसका जो पेट्रोल है वो या तो गंदा था और या वो बहुत पुराना था। तो ये देखें जी इसके फ्यूल इंजेक्टर को खोलने के लिए हमें इसका ऊपर से इनटेक मैनिफोल्ड जो है वो खोलना पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं कि इसको 12 नंबर के जो है बोल्ट्स लगे हुए हैं। ये इसके जो फ्यूल इंजेक्टर है उनका साइड पे स्विच लगा हुआ है और इसके पीछे से भी एक पाइप लगा हुआ है। तो आप देखें कि इन सब को हम आहिस्ता आहिस्ता खोलते हैं। और ये इसकी थ्रॉटल बॉडी है, थ्रॉटल बॉडी के जो बोल्ट इसके इनटेक मैनिफोल्ड के साथ लगे हुए हैं वो हमने ओपन कर दिए हैं। इसका जो थ्रॉटल बॉडी है उसको बिल्कुल अलहदा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसके जो कूलेंट वाले पाइप साथ लगे हुए होते हैं उनको भी खोलेंगे तो ही थ्रॉटल बॉडी जो है अलहदा हो सकती है, तो उनको हटाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप उनको हटाते हैं तो ज़ाहिर है फिर कूलेंट जो है वो भी ज़ाया होगा, फिर वो भी बाद में आपको लेवल उसका भी ओके करना पड़ेगा। तो इसी तरह इसके बोल्ट्स को खोल के एक साइड पे कर दें और उसके बाद इसका जो मैनीफोल्ड है उसके 12 नंबर के बोल्ट्स खोलें जो कि इसके ऊपर लगे हुए हैं सामने। और ये बैक साइड पे इसकी सपोर्ट लगी हुई होती है एक, उसको भी 12 नंबर का बोल्ट्स लगा हुआ होता है। एक वो राइट साइड पे होता है और एक लेफ़्ट साइड पे होता है। तो अभी हमने इसका ये राइट साइड वाला खोला है और लेफ़्ट साइड वाला जो है 12 नंबर का बोल्ट्स वो भी हमने रिमूव कर दिया है। तो उसके बाद ये पाइप लगे हुए होते हैं छोटे और कुछ बड़े होते हैं, तो आप इनको आसानी से देख कर टूट ना जाएं क्योंकि बहुत नाजुक से कुछ होते हैं। तो इस तरह आसानी से इसका इनटेक मैनिफोल्ड जो है उसको रिमूव कर सकते हैं। तो जी उसके बाद इनटेक के नीचे आप आसानी से फ्यूल इंजेक्टर जो हैं इसके उनको देख सकते हैं और उनको रिमूव कर सकते हैं। ये मैं अभी आपको नज़दीक करके दिखाता हूँ। तो जी वैसे भी इस गाड़ी में ये V6 इंजन है तो 6 सिलेंडर हैं इसके, तो इसमें 6 इंजेक्टर हैं नहीं है, इसमें 12 इंजेक्टर हैं। जो 6 फ्यूल इंजेक्टर हैं वो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ऊपर ही लगे हुए हैं। अब हम इनको रिमूव करेंगे, लेकिन इनके अलावा भी इसमें और 6 इंजेक्टर होते हैं वो मैं अभी आपको बाद में दिखाऊंगा। तो इन इंजेक्टरों को रिमूव करने के लिए ये इसमें बोल्ट्स लगे हुए हैं 12 नंबर के और इसका साइड पे जो है ये फ्यूल वाला पाइप जो है इसका क्लैंप लगा हुआ है। आप इसको हटाकर आराम से जो है रिमूव कर लें क्योंकि इसमें प्रेशर होता है तो इसको इसीलिए इसको ज़रा एहतियात से ही हटाना चाहिए। आप इसको
आहिस्ता आहिस्ता करके रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशर हो तो वो किसी भी साइड पे फ्यूल जो है वो जाएगा। तो आपको ख्याल रखना चाहिए कि इंजन जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, या ख्याल रखना चाहिए कि पास कोई ऐसा तो मवाद नहीं है या कोई इसके नज़दीक इलेक्ट्रिकल जो है चीज़ कोई वो तो काम नहीं कर रही है, या नज़दीक कोई आग वगैरह तो नहीं है। इस तरह का ख्याल रखना चाहिए। तो हमने जी इसका पाइप जो है वो रिमूव कर दिया, और उसको रिमूव करने के बाद जो मैंने अभी आपको बताया कि 12 नंबर्स के बोल्ट्स लगे हुए हैं, उनको मैं रिमूव कर रहा हूँ। तो इनको रिमूव करने के बाद हमारे जो फ्यूल इंजेक्टर है उनको हम रिमूव कर लेंगे आसानी से। तो इनको जी रिमूव करने के साथ साथ नीचे इनके रबटें लगी हुई होती हैं, या आप उसको फ्यूल इंजेक्टर की सीट भी बोल सकते हैं। तो उनका भी ख्याल रखना चाहिए, वो अंदर की तरफ गिर ना जाएं। देखना चाहिए कि कितनी साथ आ रही हैं और कितनी वहीं पर रह रही हैं। तो ये देखें, ये नीचे जो ब्लैक हैं ये वाली, और ये ऊपर भी इसमें लगी हुई हैं। यहाँ से ये देखें उसके इंजेक्टर के साथ चली गई है एक, और ये वाली जो है अपनी जगह पर ही लगी हुई हैं। उसके अलावा ये ऊपर भी सीट होती है जो कि 12 नंबर के बोल्ट्स के नीचे आती है। तो इनका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अगर आप इनको वापस नहीं लगाएंगे या कोई गलत लगा देंगे, टेढ़ी लगा देंगे, तो फिर फ्यूल जो है वो लीक करेगा। तो गाड़ी आपकी बिल्कुल सही नहीं होगी, सही होने के बजाय और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो ये देखें जी, इसका बिल्कुल ये इसका जो स्टैंड वगैरह या जिसमें ये लगते हैं वो बिल्कुल सारे का सारा बाहर आ गया है खोलने से। तो ये देखें फ्यूल इंजेक्टर इसके बहुत ज़्यादा ख़राब है, आगे से बिल्कुल बंद हुए हैं। देख सकते हैं आपके किस तरह ब्लैक हुए हैं ये। अभी इनको हम क्लीन करेंगे, तो क्लीन करने के बाद आप इनको देखना कि किस तरह की इनकी पोजीशन होनी चाहिए, या किस तरह के होने चाहिए, या न्यू किस तरह के होते हैं। तो जी इनको आगे से हम जो इसमें ये कार्बन जमा हुआ है ब्लैक, ये हमारे पास मशीन है, मैं इसकी मदद से इनको साफ़ कर रहा हूँ। आप इनको किसी भी ब्रश की मदद से, लोहे का हो या नॉर्मल ब्रश हो, उससे साफ़ कर सकते हैं। तो लोहे की मदद से इस तरह आप लोहे के ब्रश से साफ़ करें, लेकिन इनको आराम से ही आगे से साफ़ करना है, क्योंकि कुछ तो ये लोहे के बने हुए हैं आगे से, इसलिए कोई मसला नहीं है। लेकिन साइडों पे थोड़ी सी प्लास्टिक भी लगी हुई होती है, तो इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि ये ना टूटे ना घिसे। तो ये देखें आप, ये अभी हमने साफ़ किए हैं। तो अब इनके सुराख जो हैं बाहर से तो बिल्कुल ओके हो गए हैं, न्यू बिल्कुल हो गए हैं। ये देखें, इस तरह इनको साफ़ करके उसके बाद इनको आप फ्यूल से धो लें अच्छी तरह से। तो उसके बाद हम इनको मशीन में लगाएंगे। तो ये इसके जी ऊपर जो ओ रिंग्स वगैरह होती हैं इनको भी हटा लेना चाहिए, क्योंकि अभी इनको जिस मशीन में हम रख कर क्लीन करेंगे, ये इसमें हीटिंग सिस्टम होता है, ये गर्म होता है ऑयल इसमें, और केमिकल होता है ये। तो इसकी वजह से इसकी जो ओ रिंग है उनके ख़राब होने का डर है। अगर वो ख़राब हो जाएंगी या उनकी उम्र जो है वो कम हो जाएगी, तो उसकी वजह से बाद में कहीं पेट्रोल जो है वो लीक ना करे। तो इसलिए हमने उनको हटा दिया है। तो उनको हटाने के बाद ये हमने इसको इन तमाम फ्यूल इंजेक्टर को ये देखें मशीन में रखा है। तो मशीन में अभी हमने वो इसका जो केमिकल होता है वो डाला हुआ है, थोड़ा सा और डाल देते हैं अभी, क्योंकि फ्यूल इंजेक्टर इसमें पहले भी कुछ पड़े हुए हैं, और इस गाड़ी के भी मैं साफ़ कर रहा हूँ तो अच्छी तरह से अंदर डूब जाएंगे। ये देखें जी, ये इसका क्लीन करने वाला केमिकल है। तो ये इसकी एक सिंपल सी मशीन है जी, इसमें इनको रखकर आप स्टार्ट करें इसको या ऑन करें तो ये वाइब्रेट करती है, तो इससे साफ़ हो जाते हैं। ये देखें जी, ये मैं अभी आपको इसका जो नीचे वाले इसमें और जो इसके इंजेक्टर हैं वो ये हैं जी, ये आपको पाइप जो मैं दिखा रहा हूँ अभी, ये पाइप हैं जो कि नीचे वाले फ्यूल इंजेक्टर को जो है फ्यूल सप्लाई करते हैं, या वो इसमें लगे हुए होते हैं। ये जो इसका इनटेक मैनीफोल्ड के नीचे एक और एलुमिनियम का जो आप मैनीफोल्ड देख रहे हैं वो इसके नीचे हैं। तो वो जो है डायरेक्ट सप्लाई जो फ्यूल है उसको सप्लाई करते हैं। वो हर टाइम काम नहीं करते हैं, वो गाड़ी की प्रोग्रेस पे होता है। जब उनको ज़रूरत होती है गाड़ी को ज़्यादा फ्यूल की तो वो उस टाइम स्प्रे करते हैं, या आप जब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं गाड़ी ठंडी होती है तो उस टाइम वो कुछ काम करते हैं, या मुख्तलिफ़ हालतों में उनका फंक्शन है वो उसी टाइम काम करते हैं। तो लेकिन ये जो फ्यूल इंजेक्टर हैं ये हर टाइम जो है काम करते रहते हैं, फ्यूल स्प्रे करते रहते हैं। तो दोस्तों फ्यूल इंजेक्टर हमारे वो बिल्कुल साफ़ हो चुके हैं। मैंने उनको आधा घंटा जो है उसमें मशीन में रखा है, बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं। और ओ रिंग्स वगैरह जो उनकी हमने हटाई थी वो भी मैंने दोबारा लगा दी हैं। और उनको लगाने के बाद फ्यूल इंजेक्टर को इंस्टॉल करने से पहले तमाम ओ रिंग्स को अच्छी तरह से आप ऑयल लगा लें, इंजन ऑयल लगा लें, बिल्कुल बहुत अच्छा रहेगा।
क्योंकि जो इस जगह पर भी ओरिंग वगैरह लगती है उसको ऑयल लगा कर ही लगाएं तो वो सही अपनी जगह पर प्रेस होती है। ये देखें, अगर आप इनको ऑयल वगैरह नहीं लगाते हैं तो ये बाज़ औक़ात कट जाती हैं या थोड़ी सी भी टेढ़ी लग जाएं तो बाद में फ्यूल जो है वो लीक करता है। तो इसीलिए इनको अच्छी तरह से इंजन ऑयल लगा लेना चाहिए और ये जो इनके स्विच वगैरह हैं इनको भी अच्छी तरह से लगा लेना चाहिए, क्योंकि बाद में इनके ऊपर मैनीफोल्ड वगैरह लग जाएगा तो अगर खुदा न खास्ता कोई लीकिंग रह जाए या कोई स्विच वगैरह सही ना लगे, सही ना बैठे अपनी जगह पे, तो फिर आपको दोबारा से सब कुछ खोलना पड़ेगा। तो ये देखें जी, इस तरह से ये अपनी जगह पर लगा दिए। हमने इनको आराम से जो है अपनी जगह पर नीचे बैठाना चाहिए। नीचे वाली जो ओरिंग्स वगैरह हैं उनको देख लेना चाहिए कि सब की सब जो हैं अपनी जगह पर मौजूद हैं और बिल्कुल सही हैं, कोई टेढ़ी तो नहीं है, फिर ही आपका काम बिल्कुल सही होगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो में से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आपको किसी बात की समझ नहीं आती है या आप मज़ीद कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो ये जी इसके 12 नंबर्स के बोल्ट्स हैं, इनको हम लगाते हैं बिल्कुल इस तरह। ये देखें, जहाँ जहाँ से भी अब ये हमने खोले हैं इनको हम लगा देते हैं। तो इंशाल्लाह इन्हीं ऊपर वाले फ्यूल इंजेक्टर को ही क्लीन करने से गाड़ी हमारी बिल्कुल सही हो जाएगी, क्योंकि मैंने तो ये एक्सपीरियंस है मेरा, मैं कोई ये पहली गाड़ी के साफ़ नहीं कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने बहुत सी गाड़ियों के यही क्लीन किए हैं, तो इनको ही क्लीन करने से गाड़ी बिल्कुल ओके हो जाती है। नीचे वाले जो हैं उनको खोलना और थोड़ा सा मुश्किल है और उनको क्लीन करने का जो तरीक़ाकार है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा मुख्तलिफ है और ज़्यादा टाइम लगता है उनमें, और ये ऊपर वाले ही साफ़ करने से काम जो है सही हो जाता है। तो ये देखिए जी, इनको लगाने के बाद इसके स्विच वगैरह और ये पाइप वगैरह जो है और इसका लॉक वगैरह इसको लगाना ना भूलें, क्योंकि अगर ये लॉक वगैरह ना लगे तो बाद में प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से पाइप का खुद ब खुद रिमूव होने का भी डर होता है। तो इसलिए सही तरह से लगा लेना चाहिए। ये जी इसका मैनीफोल्ड है, मैनीफोल्ड को ये देखें इस तरह से, इसकी गैस्केट वगैरह जो है उसको आप देख लें कि बिल्कुल ओके है, वो तो सही है, कहीं से टेढ़ी तो नहीं हो गई है या अपनी जगह से निकल तो नहीं गई है। तो चेक करने के बाद आप इसको लगाएं। और इसके तमाम बोल्ट जो आपने रिमूव किए थे, ये मैंने आपको बताया था कि बैक साइड पे इसकी सपोर्ट लगी हुई है, उस सपोर्ट का बोल्ट हमने लगाया। तो तमाम बोल्ट्स को एक दफ़ा लगा लेना चाहिए, फिर उसके बाद ही इनको अच्छी तरह से टाइट करना चाहिए। अगर आप इसके आगे वाले बोल्ट्स को लगा दें या पीछे वालों को लगा दें तो फिर जो है इसका सेंटर वो सही तरह से नहीं होता है। जो बोल्ट्स आप एंड पे लगाएंगे बाज़ औक़ात उसका सेंटर सही नहीं आता है तो वो लगता नहीं है। इसलिए सबको पहले हाथ से लगा लेना चाहिए और हाथ से लगा लेने के बाद ही टाइट करना चाहिए। ये जी इसके पीछे इसका पाइप जो हमने लगाया है, इस पाइप को भी ध्यान से लगा देना चाहिए। अगर वो पाइप आप ना लगाएं तो ब्रेक जो होती है, क्योंकि वो ब्रेक सिस्टम में लगा हुआ होता है तो ब्रेक काम नहीं करती है, इसलिए उस पाइप को भी आप लगाना कभी ना भूलें। ये जी इसकी थ्रॉटल बॉडी है, थ्रॉटल बॉडी को आप अच्छी तरह से साफ़ कर लें। इसमें काफ़ी डस्ट वगैरह होती है, तो अगर आपने इसकी बैटरी की तार वगैरह भी हटाई है तो उसके बाद इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लें तो एक सिस्टम जो है इंजन का और गाड़ी का मतलब रीसेट हो जाएगा। तो बिल्कुल जो है सही काम करेगा इंजन, बाद में कोई मिसिंग नहीं रहेगी। एक्सीलेटर भी बिल्कुल सही तरह से पकड़ेगा अगर आप उसकी थ्रॉटल बॉडी सही तरह से साफ़ कर लेते हैं। बाज़ औक़ात अगर आप थ्रॉटल बॉडी सही साफ़ ना करें और फ्यूल इंजेक्टर वगैरह साफ़ करें और इसी तरह उसकी वो जो वायर है बैटरी की तार उसको वापस लगा दें तो बाद में फिर भी गाड़ी जो है मिसिंग वगैरह करती है। बाज़ औक़ात एसी ऑन करने से मिसिंग करती है। तो इसीलिए इसकी जो बैटरी की तार है उसको हटाने के बाद आप इसके फ्यूल इंजेक्टर वगैरह या कोई और भी काम करते हैं तो थ्रॉटल बॉडी को साफ़ कर लेना चाहिए। उससे इसका जो सिस्टम है कंप्यूटर जो है रीसेट हो जाता है तो सही गाड़ी की प्रोग्रेस जो है होती है, एक्सीलेटर जो है बिल्कुल सही पकड़ती है। तो दोस्तों, काम हमारा बाइक से मुकम्मल हो चुका है। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं।
हाँ तो दोस्तों ये देखें, ये इसकी पहली स्टार्टिंग है क्योंकि हमने इसके फ्यूल इंजेक्टर खोले हुए थे और पाइप जो है इसके वो बिल्कुल फ्यूल से खाली थे, तो इसलिए इसकी स्टार्टिंग कुछ इस तरह से ही होनी है। और इस तरह जब आपने इसका सिस्टम खोला हुआ हो तो इसी तरह स्टार्ट करना चाहिए कि पहले आप थोड़ा सा सलफ़ दें और उसके बाद फिर जो है दूसरे या तीसरे सलफ़ में आप गाड़ी को सही तरह से स्टार्ट करें। तो ये देखें जी, इंजन हमारा स्टार्ट हो चुका है, आपने देखा था पहले भी। और अब देखें जी, स्टार्ट करने के बाद आप इसको एक नज़र देख लें, जो जो कुछ आपने खोला था वो, और तमाम फ्यूल इंजेक्टर की तरफ नज़र मार लें, तमाम पाइप की तरफ के कहीं से कोई लीकिंग वगैरह तो नहीं है या कोई भी चीज़ आप लगाना भूल गए हो, तो इस तरह नज़र मारने से आपको पता चल जाएगा कि सब कुछ ओके है या कुछ मिस है। और सबसे अहम बात तो यही है कि आप फ्यूल को देखें कि फ्यूल जो है वो तो कहीं से लीक नहीं कर रहा। तो जी बिल्कुल ओके है। और इंजन भी जो है बिल्कुल सही है, ये देख सकते हैं आपके बिल्कुल रेस्ट पोजीशन में है इंजन। मज़ीद अगर आप इसमें जो फॉल्ट था गाड़ी में देखना चाहते हैं तो वो वीडियो जो है पहले से बनी हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि इंजन पहले कितनी ज़्यादा मिसिंग कर रहा था। तो ये देखें जी, अब एक्सीलेटर देने से भी बिल्कुल बहुत अच्छी पावर है इंजन की, सही एक्सीलेटर जो है काम कर रहा है। थोड़ा सा एक्सीलेटर देने से गाड़ी निकल रही है बिल्कुल जिस तरह के इसको निकलना चाहिए था। V6 इंजन है जी। तो अब हम इसका ये कवर ऊपर लगा रहे हैं, ये देखें, क्योंकि काम हमारा मुकम्मल हो चुका है। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको वीडियो में से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं अब गाड़ी को बाहर रोड पर टेस्ट करूँगा। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है। अगर आपकी गाड़ी में भी इसी तरह का कोई मसला है तो आप उसके फ्यूल इंजेक्टर जो हैं उनको चेक करें, और जो फ्यूल होता है उसको भी चेक करना चाहिए। बाज़ औक़ात जो फ्यूल आपने डाला हुआ है वो भी सही ना हो तो फिर भी गाड़ी कुछ इसी तरह का मसला करती है। और फ्यूल इंजेक्टर को साफ़ करने के बजाय अगर आप फ्यूल को ही तब्दील कर दें तो गाड़ी बिल्कुल सही हो जाती है। और अगर आप कुछ और टोयोटा की गाड़ियों के बारे में सीखना चाहते हैं या उनके इंजन्स के बारे में काम करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर तमाम वीडियोस तमाम इंजनों के बारे में पहले से मौजूद हैं। आप चैनल का विज़िट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई वीडियोस मिलती रहें। आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।